अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ अकर अली और आपको वेलकम करता हूँ बजीज़ प्लांट में। साथ में उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने बजीज़ का बहुत अच्छी तरह ख्याल रख रहे होंगे। सो फ्रेंड, काफ़ी दिन हो गए थे, मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई। सो मैंने सोचा कि एक वीडियो होनी चाहिए। सो आप इस वीडियो में मुझे आप बताएंगे कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊं। आपका कोई भी कमेंट जो है सवाल हो, क्वेश्चन हो, तो आप इसके वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। आपको कोई भी सवाल हो या आप वहाँ मुझे जो है कह सकते हैं कि भाई इस टॉपिक पर वीडियो बना दो। मैं पूरी कोशिश करूँगा उस टॉपिक को कवर करने की, और मैं जो है पूरी कोशिश करूँगा कि अब मैं वीडियो बनाने में रेगुलर रहूँ, रेगुलर आपको वीडियो मिलती रहे। सो आपका कोई भी सवाल हो, आपको कोई भी क्वेश्चन हो, तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे लिख सकते हैं कि भाई आप ये मेरा सवाल है, आप इसको जो है इसके ऊपर आप एक वीडियो बना दें। सो मैं पूरी कोशिश करूँगा उस टॉपिक को कवर करने की। सो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।